Hi guys, welcome and welcome back to my channel. Welcome to another video. If you're watching me for the first time, hi, my name is Arpita and I'm a beauty fashion lifestyle content creator. आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ Lakme Absolute का मूस ब्लश और जो कि है मेरे पास दो शेड में. सो आई विल बी शेयरिंग द ऑनेस्ट रिव्यू, स्वॉचेस, एप्लीकेशन एंड एवरीथिंग, एंड देन आई विल टेल यू वेदर दिस प्रोडक्ट इज एक्चुअली वर्थ द मनी और नॉट. सो विदाउट एनी फर्दर अडू, लेट्स गेट स्टार्टेड. Started with the actual product application review and everything, I just want to take a moment to talk about the product. As you can see, मेरा base makeup जो है पूरा complete हो गया है, including my bronzer. Now ये है एक perfect time to try out the product and I'm really excited because Lakme का ये पहला एक creamy blush होने वाला है. I have used many creamy blush, liquid blush as well as you know powder blush from different brands. And I just wanted to see how this particular product is. And also ये जो product है ये you know on the expensive side hai, because if I talk about the pricing, the price is 650 rupees, and like if you buy it from their website or you know Nykaa, Amazon, you might get it near around 450 rupees. And if I talk about the actual product, ki product usme kitna hai, the product is only 6 ml. So that is the you know concerning point for me, क्योंकि अगर प्रोडक्ट 6 ml है और आप इतना ज़्यादा प्राइस रख रहे हो, देन द प्रोडक्ट एक्चुअली हैज़ टू बी रियली पिगमेंटेड टू मैच टू दैट लेवल. सो आई हैव टू डिफरेंट शेड्स विथ मी एंड उन्होंने टोटल 4 शेड्स लॉन्च किए हैं. आई हैव द पर्पल ह्यू एंड पिंक रोज शेड, एंड ये दोनों ही प्रोडक्ट 650 rupees में अवेलेबल है. And the product is only 6 ml. इसका कोई बड़ा variant नहीं है, this is the only variant and I am pretty excited क्योंकि you know the best part about cream blush is that they are really pigmented. आपको ज़्यादा product use करना नहीं पड़ता है, and also जैसे कि अभी जो season है it's winter and we want to put on as creamy product as we can. So ये एक बहुत ही ideal product है on the month of December. Now I don't know how you guys feel about cream blush, but I absolutely love them whether it is summer, winter or any other season. मैं हमेशा cream blush लगाना पसंद करती हूँ because इससे ना बहुत natural look आता है. When I'm shooting any content or like wedding shoot हो गया, festive season वाला हो गया, तब मैं obviously avoid करती हूँ क्योंकि cream blush में ना आपको थोड़ा सा आपके फेस पे वो आ जाता है कि मतलब थोड़ा देर बाद वो नेचुरल स्वेट के साथ मिक्स हो जाता है. एंड एज आई हैव अ कॉम्बिनेशन स्किन, सो मैं यू नो लॉन्ग लास्टिंग पर्पस के लिए फुल फेस मेकअप पे क्रीम ब्लश जरूर नहीं लगाऊंगी. लेकिन अगर मैं एक नॉर्मल एवरीडे लुक कर रही हूँ, इफ़ आई एम गोइंग टू रैंडम कॉफी डेट्स समथिंग लाइक दैट, देन आई वुड डेफिनेटली प्रेफर cream blush over powder blush because cream blush are even lightweight. So without any further ado, let's just quickly talk about the packaging. So if I talk about the packaging, this is what the packaging looks like. It is pretty you know sleek, small and cute. Honestly Lakme ka jo ek cheez mujhe hamesha se pasand aata hai is that their packaging, their PR boxes are quite innovative. और मैंने पहले भी आप सबको बोला है कि Lakme का जो packaging है मुझे बहुत पसंद आता है क्योंकि वो PR package जैसे मेरे को भेजते हैं, so that is like quite innovative. और ये भी मुझे PR में receive हुआ है, but I would really like to talk about my personal opinion because as an influencer I would always say the truth. Now if I talk about the formulation and everything, ये जो formula है this is more like a moussey formula and that is what the product is all about. The product name is Lakme Absolute Mousse Blush. So इसका जो formula है that will be quite blurring and natural to your skin. And honestly I'm pretty much excited to try this one because I have never ever used a mousse blush. This is the first time that I have been using and मुझे कोई ऐसा brand भी नहीं पता है जिसने mousse blush बनाया है. So ये थोड़ा सा extra you know out of the box है Lakme के लिए, but अगर product अच्छा नहीं हुआ तब थोड़ा सा disappointing लगेगा because I'm expecting a lot from this product because the price is really high. 650 rupees for 6 ml of product is I think too much when you are a drugstore product. अगर ये कोई high end brand का होता तब मैं समझ सकती थी कि हाँ ठीक है उन लोगों का एक है, but
लैक्मे का जो प्रोडक्ट्स आता है दैट आर कंसिडर्ड अंडर द ड्रग स्टोर प्रोडक्ट, सो आई थिंक 650 rupees फॉर 6 ml इज आई थिंक प्रिटी मोर. इसका जो पैकेजिंग है इज लाइक इट कम्स इन दिस काइंड ऑफ ट्यूब बॉटल एंड वंस यू विल ओपन इट यू विल गेट टू द प्रोडक्ट. इसके साथ आपको एक वॉन्ड मिलेगा जिससे आप प्रोडक्ट को असली में अप्लाई कर सकते हो. आई विल शो यू हाउ इट लुक्स लाइक. इट इज लाइक प्रिटी लाइक एक जो लिक्विड लिपस्टिक होता है वैसा ही इसका वॉन्ड है और ये आप चीक और लिप्स पे दोनों जगह पे अप्लाई कर सकते हो. सो इट इज मोर लाइक अ लिप एंड चीक टिंट. नाउ इट इज ऑल्सो वन थिंग दैट आई एम वेरी क्यूरियस क्योंकि जो लिक्विड ब्लश होता है तो ऑब्वियसली वी डोंट पुट इट ऑन टू आवर लिप्स. सो दिस प्रोडक्ट क्लेम कि ये आप अपने लिप्स पे भी लगा सकते हो. एज यू कैन सी आई हैवंट अप्लाइड एनीथिंग ऑन टू माई लिप्स अपार्ट फ्रॉम द लिप बाम. सो ये भी एक चीज मैं ट्राई करने वाली हूँ. मैंने जस्ट इसको सोचा था कि ब्लश है लेकिन जब मैंने पढ़ा कि ब्रांड क्या क्लेम कर रहा है सो दिस इज ऑल्सो कंसिडर्ड अंडर देयर लिप एंड चीक टिंट. और अगर मैं इस प्रोडक्ट की शेल्फ लाइफ की बात करूँ तो ये आपको मोर और लेस 2 साल का शेल्फ लाइफ मिलेगा. लाइक द प्रोडक्ट इज लाइक जो मेरे पास है इट वॉज मेड इन सेप्टेम्बर 2023 एंड ये एक्सपायर होगा ऑन 8th of 2025. सो आई थिंक दैट इज अ प्रिटी गुड थिंग क्योंकि प्रोडक्ट का जो एक्चुअल अमाउंट है कम है और 2 साल भी है. तो अगर आप रेगुलर पर्पस में नहीं भी यूज करते हो लाइक इफ यू अप्लाई वंस इन अ मंथ तब भी ये टाइम पे ही खत्म हो जाएगा. सो एज आई हैव गॉट 2 different शेड्स सो मैं दोनों चीक्स पे अलग अलग प्रोडक्ट अप्लाई करूंगी टू सी कि कौन सा ज्यादा पिगमेंटेड है कौन सा कम पिगमेंटेड है और मेरे जो मीडियम स्किन टोन वाले दोस्त है उन पे कैसा लगेगा. सो ये उन लोगों के लिए है हु हैव अ मीडियम स्किन टोन और उनके स्किन पे ये दो पर्टिकुलर ब्लश कैसे शो अप करेगा. तो मैं बता देती हूँ मेरा जो स्किन टोन है मेरा स्किन हल्का वार्म और कूल टोन का मिक्सचर है तो मेरे फेस पे एकदम जो यू नो बेबी पिंक कलर का ब्लश आता है एकदम सूट नहीं करता है और एकदम जो ऑरेंज वाला ब्लश आता है वो भी सूट नहीं करता है. हल्का सा जो पीची शेड होता है that is what my perfect go-to shade is. Now इसके साथ साथ मैंने बहुत सारे different colors के blush use किए हैं water tints use किए हैं and उसमें से मेरे को सिर्फ एक जो my glam का red color का water tint आता था मैंने वो सारा you know summers में apply किया and when I come to a liquid blush तो Swiss Beauty का एक liquid blush है. I will share the review of that in some other video but I use that on my regular basis. Now मैंने बहुत सारी बातें कर ली इनके बारे में बहुत कुछ आप लोगों को बता भी दिया. Formulation के बारे में उतना कुछ revealing नहीं है brand की तरफ से. Normally जैसे इसमें cocoa butter रहता है ये सब basic ingredients उन्होंने दिया हुआ है. Also I will mention the ingredient list somewhere on my video तो आपको वो मिल जाएगा क्योंकि अभी मेरे पास इतना ही इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है. फर्स्ट मैं यूज करने वाली हूँ ये पिंक रोज का शेड. फर्स्ट आई विल शो यू ऑन टू माई हैंड दैट हाउ इट इज लुकिंग विदाउट एनी मेकअप क्योंकि जैसे मेरे फेस पे भी फाउंडेशन लगा हुआ है तो टेक्सचर शायद थोड़ा सा अलग आ सकता है. सो आई विल स्वॉच इट ऑन टू माई हैंड्स एट फर्स्ट एंड देन उसके बाद मैं अपने फेस पे लगाऊंगी. सो आई थिंक द फ्रेग्रेंस इज प्रेटी बेसिक. इसमें कुछ फ्रेग्रेंस ज़्यादा है नहीं क्योंकि लैक्मे का जो एक चीज मुझे थोड़ा सा अनॉइंग लगता है दैट दे मेक अ रियली फ्रेग्रेंट प्रोडक्ट एंड आई रियली डोंट लाइक फ्रेग्रेंट प्रोडक्ट्स एट ऑल. सो द फ्रेग्रेंस इज प्रेटी बेसिक. ओके सो दिस इज वॉट द कलर लुक्स लाइक क्योंकि इसका जो टेक्स्चर जैसे मैंने आपको बताया हल्का सा मूसी टेक्स्चर है इसीलिए पूरा एक बार में स्वॉच नहीं हो पाया. मैंने 3 different times इसको मैंने हाथ पे अप्लाई किया एंड नाउ इफ आई ब्लेंड इट आउट इसका जो टेक्स्चर है पूरा एकदम मूसी टेक्स्चर है ऑब्वियसली प्राइमर वाला फील आ रहा है एंड दिस इज वॉट द फर्स्ट कलर लुक्स लाइक. If you can see, the color is pretty pinkish, जो कि मेरे स्किन टोन के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक है क्योंकि मेरा स्किन टोन में जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि पीच टोन थोड़ा ज़्यादा सूट करता है. Now for the next shade, I will be using the pink hue, और ये भी थोड़ा सा डार्क शेड में है और ये भी मेरे स्किन टोन पे अच्छा नहीं लग सकता है बिकॉज जैसे मैंने बताया आप लोगों को आई विल स्वॉच इट ओवर हेयर क्योंकि इस साइड पे तो ऑब्वियसली पिंक लगा हुआ है उसको ऊपर मैं लगा नहीं सकती लेकिन इसका मुझे लग रहा है पिगमेंटेशन जो है थोड़ा सा ज़्यादा है
from the before one. So I will just quickly blend it and see. The texture is pretty similar and obviously does not have any fragrance, but the, you know, pigmentation is way more in the purple one than this pink one. You can see this is the purple one that I swatched and blended, and this is what the pink one looks. Because pink ka jo hai mere skin tone ke liye ye light lag raha hai, is not targeted to my skin tone. Jiska fair skin tone hai, jaise ki jiska foundation 120 ya fir aise kuch shade wala ivory shade mein use karte, it will be preferable for them, but this is not my preferable color. But ye mere skin tone pe show up ho raha hai because I have a warm skin tone. Now I will apply it onto my face and finally कैसे लगता है मैं आप लोगों को दिखाती हूँ. On the right, so on the left side of my face I'll be using the purple one and on the right side I'll be using the pink one, and let's see which one shows up clearly. I am voting for the purple one because obviously hand पे show up कर रहा है, but let's not go on to the conclusion very quickly. So I'll be doing 2 to 3 dot max because I told you guys that it is pigmented. And I'll blend it with my fingers क्योंकि मैं अपना सारा blush finger से blend करती हूँ. Okay, थोड़ा सा कम लग रहा है मुझे क्योंकि you know it's not showing up very much because obviously foundation लगा हुआ है. Okay, so this is what the purple color looks like. Honestly, purple color is not showing up. It is giving me a slight pinkish shade which I am really liking. Now let's try the pink one. Surprisingly, the pink one is looking, you know, different in my face than to my hands. I don't know why, maybe foundation laga hua hai isiliye ye aisa lag raha hai. Or maybe skin पे ऐसा लगता है, I'm not pretty sure, but it is looking pretty good. And दोनों colors में आप ज़्यादा difference नहीं देख पाओगे because pink one से मैंने इतना expect नहीं किया that it will show up this much, but it is also giving a pretty good competition to the purple one. Purple one का जो color है, it is giving a bit warm effect to my face. It is pretty much balancing the right side of my face. So this is the purple shade that I have applied and this is the pink shade that I have applied, and honestly I don't see that much of difference kyunki haath mein jaisa clear difference mere ko nazar aa raha tha, I can't see the difference onto my face. And honestly I haven't applied anything else kyunki is side mein maine purple wala hi apply kiya hai, and it is not giving the purple vibe that I got onto my hands. And pink side mein halka sa mere ko peachy vibe nazar aa raha hai, maybe because obviously there is a foundation so it will get mixed up with that and it is giving this color. And honestly I am loving both of them. Maine itna pigment expect nahi kiya tha, but agar main normal jo liquid blush hai usse compare karu to obviously the pigmentation थोड़ा सा मेरे को light लगा, but I will complete the rest of my makeup and then I applied on my lips to see finally how it is looking. Now let's just quickly go and complete the rest of my face. Rest of my face makeup is done and now you can see the tint has, you know, literally mixed up with my skin and एक अलग सा glow दे रहा है मेरे face पे, which I am really liking because this is how I want my tint to look, because I don't want it to look something कि मेरे face पे कुछ बैठा हुआ है. I wanted to look more natural and tintish. And also मैं बता देती हूँ, मेरा जो lips है it has some pigmentation onto it, so I am not sure कि मेरे lips पे कैसे direct लगेगा. Okay, so this is not showing up onto my lips. बहुत ही हल्का सा एक pinkish color दिखाई दे रहा है, and this is why I don't apply lip tints because मेरा जो lips है it is pigmented and the product honestly बहुत ही कम product है जो show up होता है. One thing I really like to talk about is इसमें से जब आप product use कर रहे हो you will need a lot of product to purple थोड़ा सा दिख रहा है as compared to the pink one.
और एक चीज़ इसमें से थोड़ा सा मुझे बुरा लग रहा है कि लाइक आप जब इसको यूज़ करोगे यू हैव टू यूज़ एटलीस्ट 2 to 3 times टू गेट अ लिटिल बिट ऑफ पिगमेंटेशन ऑन टू योर स्किन. इफ़ यू आर फ्रॉम मीडियम टू यू नो डार्क स्किन टोन के लिए तो ये प्रोडक्ट शायद बना भी नहीं है, क्योंकि ये जो दो शेड है दिस वन इज़ रियली वेरी डार्क, बट ये मेरे मीडियम स्किन टोन पे ही 3 बार प्रोडक्ट लेके मेरे को लगाना पड़ा टू गेट द एक्चुअल लुक. आई एम नॉट सेइंग द प्रोडक्ट इज बैड, बट व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज इट इज टेकिंग अ लॉट ऑफ प्रोडक्ट बिकॉज द प्रोडक्ट इज ओनली 6 ml एंड व्हेन यू आर मेकिंग अ 6 ml प्रोडक्ट, जैसे मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था कि अगर 6 ml प्रोडक्ट है सो द पिगमेंटेशन हैव टू बी अ लिटिल बिट मोर सो दैट एक आदमी उसको थोड़ा ज़्यादा दिन तक यूज़ कर पाए. द फॉर्मूला एंड एवरीथिंग इज़ प्रिटी गुड, ड्राइनेस नहीं है तो आपके लिप्स पे हल्का सा एक मॉइस्चराइजेशन रहता है जैसे कि आप लिप बाम लगाए हुए हो, एंड इसमें कोई ग्लॉसी टेक्सचर नहीं, दिस इज़ प्रिटी मैट सो इट इज़ गिविंग यू लाइक आपने टिंट लगा के यू जस्ट वाइप ऑफ द टिंट एंड दैट्स द एग्जैक्ट लुक विच इज़ गिविंग राइट नाउ. सो माई फाइनल वर्डिक्ट ऑन दिस प्रोडक्ट इज़ ही प्रोडक्ट थोड़ा सा बैलेंस्ड प्रोडक्ट है, बहुत अच्छा नहीं है, बहुत बुरा भी नहीं है, लेकिन मिडिल कैटेगरी में आता है. अगर आप एक नया प्रोडक्ट ट्राई करना चाहते हो, एक नया फॉर्मूला ट्राई करना चाहते हो विच इज़ बेस्ड ऑन मूस फॉर्मूला, तब ये प्रोडक्ट आप ट्राई कर सकते हो. एंड ऑनेस्टली दिस प्रोडक्ट इज़ मेड फॉर लाइट टू मीडियम स्किन टोन. डार्क स्किन टोन के लिए मेरे पास जो शेड है वो शेड सूटेबल नहीं है बिकॉज मेरा जो मीडियम स्किन टोन है उसी पे द पिंक वन, जैसे कि अभी आप लोग देख पा रहे हो द पिंक वन इज प्रिटी मच गॉन एंड द पर्पल वन इज देयर. सो इफ यू विल हैव अ डस्की स्किन टोन देन ऑब्वियसली इट वॉन्ट शो अप. तो अगर मैं इस प्रोडक्ट को रेटिंग्स दूँ आउट ऑफ 10, द प्रोडक्ट इज नियर अबाउट 5, नॉट 4, नॉट 6 और अबव, इट इज 5, क्योंकि द फॉर्मूला इज गुड, इट इज क्रीमी टेक्स्चर्ड फॉर्मूला, मैटिफाइंग फॉर्मूला, बिकॉज बहुत जन जब क्रीम ब्लश खरीदते हैं सो दे लाइक द फॉर्मूला टू बी लिटिल बिट मैटिफाइंग सो दैट दे कैन यूज इट ऑन समर इज वेल. बट ऑन माई परस्पेक्टिव दिस प्रोडक्ट कैन बी अ लिटिल मोर पिगमेंटेड, पिगमेंटेशन इसमें सच में बहुत कम है. अगर मेरे लिए कोई ब्लश मैं यूज़ करूँगी या यू नो टिंट यूज़ करूँगी, आई वॉन्टेड टू बी लिटिल बिट पिगमेंटेड. मैंने बहुत सारे डिफरेंट ब्रांड्स के प्रोडक्ट रिव्यूज़ किए हैं क्योंकि मेरे को जब भी कोई प्रोडक्ट रिसीव होता है कोई भी कैटेगरी हो मैं उस पर एक इंडिविजुअल वीडियो छोड़ती हूँ डिपेंडिंग अपॉन हाउ हाई द प्रोडक्ट इज़, क्योंकि हर प्रोडक्ट पर रिव्यू करना पॉसिबल नहीं होता है. कोई प्रोडक्ट अगर बहुत ज़्यादा हाइप्ड है कि सब कोई खरीद रहा है, ब्रांड भी अच्छे से प्रमोशन कर रहा है, सो आई ऑल्सो बाय दैट प्रोडक्ट एंड टेस्ट इट आउट वेदर द प्रोडक्ट इज एक्चुअली गुड और नॉट. सो आई वोंट से द प्रोडक्ट इज बैड, इट इज गुड फॉर द पीपल हु लुक फॉर अ लाइट पिगमेंटेड प्रोडक्ट. बट अगर मैं ब्लश यूज करूँगी तो आई विल ऑलवेज गो फॉर यू नो अ लिटिल बिट मोर पिगमेंटेशन ऑन टू इट. सो या दिस वॉज इट, दिस वॉज द वीडियो. आई रियली होप आप लोगों को रिव्यू अच्छा लगा है एंड इफ यू रियली लाइक दिस वीडियो देन डोंट फॉरगेट टू लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल फॉर मोर सच कॉन्टेंट्स लाइक दिस. ऑल्सो आप लोग मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जैसे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा. सो दैट्स इट फॉर द वीडियो. वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए सो दैट आपके फ्रेंड्स ये प्रोडक्ट खरीदने से पहले ये वीडियो जरूर देख लें. दैट्स इट फॉर द वीडियो. आई विल सी यू गाइज ऑन द नेक्स्ट वन.